अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी जॉइन किया सुमित पीर जी ने, बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, थैंक यू सो मच। थैंक यू और आरजू जी, थैंक्स फॉर द इनविटेशन मैम। सर जैसे हमारे यहाँ बहुत से लोग कहते हैं कि इमरान खान बड़े इंटरेस्टिंग पॉलिटिशियन है, कि वो कभी भी कोई दिन खाली नहीं जाने देते हैं, कोई ना कोई ऐसी बात करते हैं जिसमें एंटरटेनमेंट भी होती है और लोग काफ़ी इंजॉय करते हैं। कुछ ऐसा ही हाल आपकी तरफ जो है वो राहुल गांधी जी का भी है, कि उनकी किसी ना किसी किस्म की ट्वीट या स्टेटमेंट या कुछ ना कुछ चलता रहता है। तो अभी उन्होंने रिसेंटली उनके ऊपर 2019 का वैसे वो क्लिप है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, और केस चला उनके ऊपर और अब उनको जो है वो आपकी असेंबली से डिस्क्वालीफाई किया गया। उसके बाद की भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसमें वो एक जर्नलिस्ट के ऊपर काफी गुस्सा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम तो बैच लगा लो बीजेपी का। तो सर क्या लग रहा है आपको, आपके सबसे पहले तो यही कि राहुल गांधी जी को आप किस तरह देख रहे हैं, उनके केस को और इन सब चीजों को कि उनको डिस्क्वालीफाई किया गया। देखिए आरजू जी, शो पे बुलाने के लिए धन्यवाद। सबसे पहले तो मेरी सहानुभूति है राहुल गांधी जी के साथ। क्यों? इसका कारण है राहुल गांधी की, अगर आप इस पूरे केस को स्टडी करें आरजू जी गौर से, ये मैं नेशनल टीवी पे भी कह चुका हूँ, राहुल जी को फंसाया गया है। फंसाने वाला कौन है? अपनी पार्टी के लोग और वो लोग जिनका वेस्टेड इंटरेस्ट था। देखिए, एक भारत जोड़ो या तोड़ो यात्रा की थी उन्होंने कुछ, उसमें भी काफी कंट्रोवर्सीज हुई। बोली भाई कुछ लेडीज मिले, उन्होंने कहा मेरे साथ जी हमारे साथ बड़ा सेक्सुअल हैरेसमेंट हुआ है, रेप हुआ है। फिर पुलिस ने उनको नोटिस भेजा, भैया बताओ कौन मिला क्या मिला, वो मसला चल ही रहा था। फिर उन्होंने कहा टेररिस्टों ने मुझे देखा, मैंने टेररिस्टों को देखा। अब राहुल गांधी जी की आंख में कौन सी दूरबीन लगी है जिससे वो टेररिस्ट पहचान लेते हैं? खैर ये भी एक चीज रही। तो भारत जोड़ो यात्रा के बाद जो भारत जोड़ो यात्रा का मकसद था वो था राहुल गांधी जी को एक प्राइम मिनिस्टीरियल कैंडिडेट, एक विपक्ष का अनडिस्प्यूटेड लीडर 2029 के लिए प्रोजेक्ट करना। देखिए 24 में तो विपक्ष का चांस है नहीं, 29 के लिए वो अपनी लीडरी कर रहे थे। अब राहुल गांधी जी में आप जानते हैं एरोगेंस है, थोड़ा एटीट्यूड है, थोड़ा कहता भाई मेरे पिताजी प्रधानमंत्री, मेरी दादी प्रधानमंत्री, मेरे नाना प्रधानमंत्री, परदादा प्रधानमंत्री, और उनके पिताजी बहुत बड़े कांग्रेस के लीडर मोदी, हम तो खानदानी है। अब वो कभी कभी उन्हें ये भी लगता है यार ये आईपीसी वाईपीसी तो छोटे लोगों के लिए, हम बड़े लोगों पे ये सब नहीं होता। और यहाँ अगर आप केयरफुली देखें तो कहीं ना कहीं लोग उनको चढ़ाने का काम कर रहे हैं। राहुल गांधी माफी नहीं मांगेगा, राहुल गांधी शेर है, राहुल गांधी चीता है, राहुल गांधी पार्लियामेंट में आ गया, मोदी जी घबरा गए। ये सब चीजें उनपे, उनके कहीं ना कहीं जहन में डाली गई। और आपको एक बात याद होगी, मनमोहन सिंह साहब एक ऑर्डिनेंस लाए थे, वो यही ऑर्डिनेंस था जिस उसमें लिखा था कि भाई अगर 2 साल की सजा हो, 2 साल की सजा सर बड़ी सख्त है डिस्क्वालिफिकेशन में के परिप्रेक्ष्य फ्रॉम द मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, इसको 5 साल किया जाए। राहुल गांधी जी ने, हमने देखा वो बड़े फिल्मी स्टाइल में गए, ऑर्डिनेंस फाइन, मतलब प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह साहब, उन्होंने एक ऑर्डिनेंस लाई, उनका राइट है, पावर है उनकी, उनका सम्मान है पूरा। राहुल गांधी जी गए और उसको फाड़ दिया, पूरा मीडिया अटेंशन ले लिया, वो एकदम वो सिंघम स्टाइल में एंट्री वेंट्री मारी उन्होंने। अब वो ऑर्डिनेंस नहीं फाड़ा होता आरजू जी तो आज उनको डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होता। और उसमें एक लेली थॉमस का केस हुआ था, उसमें एक प्रेसिडेंस है कि जैसे आप कन्विक्ट होते हो बाय डिफॉल्ट आपका डिस्क्वालिफिकेशन होता है। यहाँ एक चीज क्लैरिफाई कर दूं, यहाँ मोदी जी, अमित शाह जी, जेपी नड्डा जी या ओम बिरला जी जो हमारे स्पीकर है, उनके हाथ में कोई बटन नहीं उन्होंने दबाना है, ये ऑटोमेटिक है। लिली थॉमस के केस ने प्रेसिडेंस रखा था, करीब 32 मेंबर डिस्क्वालीफाई हुए, 6 मेंबर बीजेपी के भी है। ऐसा नहीं कि बीजेपी वाले डिस्क्वालीफाई नहीं होते। अब पेज कहाँ फंसता है? पेज सबसे पहले मेरी शक की सुई उस पे गई, जो इनका वकील था। उन दिनों में थोड़ा अपने पर्सनल कामों में व्यस्त था, तो थोड़ा टीवी पे 2-4 दिन से कम आ रहा था, तो कुछ परेशानी में था। तो अब यहाँ पे उनका जो वकील था, जो सेशंस कोर्ट में उन्हें पेश कर रहा था और रिप्रेजेंट कर रहा था, जब ये फैसला आया तो उनसे पूछा गया यार इससे तो डिस्क्वालिफिकेशन होगा। उसने कहा ऐसे ऐसे डिस्क्वालिफिकेशन थोड़ी ना होता। पहली बताइए, ऐसा नौसिखिया वकील आपने इतने इंपॉर्टेंट केस में लगा दिया। कांग्रेस में एक से एक दिग्गज वकील है, एक से एक धुरंधर वकील है, उनमें से किसी ने राहुल गांधी जी को सलाह नहीं दी। उनमें से किसी ने ये नहीं बताया कि भाई अगर तुम कन्विक्ट हो गए आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। मुझे पूरा शक है कि राहुल गांधी जी को खुद नहीं पता था वो डिस्क्वालीफाई होंगे। अब कोर्ट की मैं आप बात करूं अर्जुन जी, कोर्ट में उनसे पूछा गया कि आर यू सॉरी मिस्टर गांधी, आपने जो कहा सारे सारे चोरों का नाम मोदी क्यों होता, आर यू सॉरी? उन्होंने कहा नहीं, मैं राहुल गांधी मैं माफी नहीं मांगूंगा, मैं सावरकर नहीं हूँ। अभी भी उन्होंने कहा मैं सावरकर नहीं हूँ, मैं राहुल गांधी मैं माफी नहीं मांगूंगा। अब कोर्ट तो न्याय से चलेगा ना, कोर्ट विल गो एज पर द रूल ऑफ द लॉ, देयर इज अ प्रेसिडेंस। उनसे पूछा गया
या तो वो बोलते हैं नहीं जी मैं इन 3 व्यक्तियों के बारे में बोल रहा था, बाकी मैं मोदियों का पूरा आदर सम्मान है, मेरा उनसे कुछ नहीं कहा। अगर उन्हें बुरा लगा आई अपोलोजाइज़। उन्होंने माफ़ी नहीं माँगी, वो स्टैंड रहे, बोला जो बोलता हूँ सोच समझ के बोलता हूँ और जो मैंने बोला ठीक बोला। अब अगर आप देखिए जो मोदी समाज है हमारे ओबीसी में आता है। अगर आप ओबीसी समाज का इतना बड़ा अपमान करेंगे, तो लोगों की भावनाएँ आहत होती, पीपल्स इमोशंस गेट हर्ट। भाई कोई मेहनत कर रहा, मजदूरी कर रहा है, अपनी दाल-रोटी खा रहा है, आपको उसको चोर बोलने का क्या हक है? आपको नहीं है ना, आपको किसी ने हक नहीं दिया। आपको प्रधानमंत्री मोदी से कोई राजनीतिक विरोध है, तो उनके राजनीतिक कामों पे आप टिप्पणी कीजिए, क्रिटिसाइज़ कीजिए, एनालाइज़ कीजिए। आप मोदी जी को भी कुछ बुरा-भला नहीं कह सकते। आप उनके परिवार को नहीं कह सकते, उनके समाज को नहीं कह सकते। यहाँ तो आपने पूरे मोदियों को ही नाप दिया। अब जब ये बात हुई तो कोर्ट में मामला गया, कोर्ट में भी गांधी जी बोले नहीं नहीं हमने तो जो बोला ठीक बोला है, हम वी नो नॉट अपोलोजाइज। अब सवाल ये है आरजू जी, वकील नवसिखिया कांग्रेस में एक से एक धुरंधर वकील देश का भरा है, राज्यसभा के मेंबर है, सब कुछ है, बड़े बड़े नाम है, कांग्रेस के मंत्री रह चुके हैं, मतलब लीगल ईगल्स ऑफ इंडिया जिन्हें कहते हैं। उन्होंने इनको सलाह नहीं दी। कौन इनको चढ़ा रहा था कि तुम माफी मत मांगो, कौन इन्होंने कहा तू डिस्क्वालीफाई नहीं होगा। और जब ये बयान आया, जब ये सेशन कोर्ट का फैसला आया और जब डिस्क्वालिफिकेशन हुआ, इसमें करीब करीब 24 घंटे का समय था, तब तक इस पे स्टे लगाने के लिए कोशिश भी नहीं की गई। एक कांग्रेस के प्रवक्ता पवन खेरा जी, उन्होंने पीछे कुछ मोदी जी के पिताजी को लेकर कुछ टिप्पणी की थी जो बिल्कुल गलत थी और जो बिल्कुल माननीय नहीं थी, और मोदी जी के बारे में भी उन्होंने कुछ उल्टी सीधी बयान दिए थे। अब जब उनको पुलिस पकड़ने गई तो कांग्रेस की लीगल बैटरी सुप्रीम कोर्ट गई, 1 घंटे में स्टे लिया, 1 घंटे में, प्रवक्ता के लिए अपने। पर जहां राहुल गांधी इतने बड़े नेता है, इनके लिए कोई पत्ता ही नहीं होला, क्योंकि कुछ लोग तो इसके बाद कांग्रेस में जरूर खुश है, उनका रास्ता क्लियर हो गया। कुछ लोग बाहर की पॉलिटिकल पार्टियों के खुश है, उनका रास्ता खुश हो गया। और सब राहुल गांधी जी को चढ़ाने का काम कर रहे हैं। भाई चलो कोई बात नहीं, अगर 2 साल का डिस्क्वालिफिकेशन होता और 6 साल आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते, तो मोटा मोटा आप 8 साल गेम से निकल गए। अब 8 साल तो पॉलिटिक्स में बड़ा होता है, 8 साल में कोई ना कोई आके जगह ले लेगा। तो सवाल ये है, एक इंग्लिश में कहावत होती है पैलेस इंट्रीग, बादशाह के महल की अंदर की साजिश है। दूसरी चीज आपने देखी, आपके स्टाइल में बोलूंगा, आखिर कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा? क्यों मारा? जैसे कटप्पा की पीठ में खंजर भोंका गया, तलवार भोंकी गई, बाहुबली की पीठ में सॉरी तलवार भोंकी गई कटप्पा द्वारा, उसका कारण था, एक साजिश थी। राहुल गांधी जी के पीठ में खंजर किसने भोंका? राहुल गांधी जी का सौदा किसने किया? राहुल गांधी जी को कौन गेम से हटाना चाहता था? ये बड़ी साजिश है, क्योंकि उन्हें कभी बताया ही नहीं गया कि इसके इम्प्लीकेशन क्या है, उन्हें पता ही नहीं इसके इम्प्लीकेशन क्या है। और आज के डेट में भी सब उनको चढ़ाने का काम करे, कोई बात नहीं, तुम माफी मत मांगो, तुम ये मत करो। बट भाई जो भुगत रहा है इसका खामियाजा, वो तो राहुल गांधी जी भुगत रहे हैं ना, बाकी लोग तो नहीं भुगत रहे। अब आप हमारे यहाँ करीब 10-15 प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग है, राहुल गांधी जी का रास्ते से निकलते ही उन सबका रास्ता क्लियर हो जाता। कांग्रेस में भी लोग हैं जिनका रास्ता क्लियर होगा, इनके परिवार में भी लोग हैं जिनका रास्ता क्लियर होगा। तो आरजू जी, जहां पावर आती है, पावर वहां कुछ भी संभव है। तो मुझे इसीलिए मैंने कहा ना, मेरी बड़ी संवेदनाएं उनके साथ, क्योंकि उनका बिल्कुल यूज जी। किया गया, उनका यूज किया बिल्कुल। गया। लेकिन सर बिल्कुल हम ये भी चाहते हैं कि इस किस्म की लैंग्वेज कोई भी दूसरे के लिए इस्तेमाल ना करे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम पाकिस्तान में भी देखते हैं कि जिस तरह की लैंग्वेज एक दूसरे के लिए पॉलिटिशियंस इस्तेमाल कर रहे हैं आजकल, वो नहीं होनी चाहिए। थोड़ी सी मेच्योरिटी होनी चाहिए किसी में भी। अब देखो जाहिर है ना तो यहाँ राहुल गांधी बच्चे हैं ना कोई और जी। यहाँ एक और चीज आप देखिए, कोर्ट ने उनसे पूछा था, हम्म। उन्हें बताया था, उन्हें पूरा मौका दिया गया था, और राहुल गांधी जी को मुझे लगता है ये पता ही नहीं थी। इट इज ऑटोमेटिक डिस्क्वालिफिकेशन। यहाँ कोई साइन वाइन कुछ नहीं करना, कोई बटन नहीं दबाना है, मोदी जी के हाथ में नहीं है डिस्क्वालिफाई करे, ऑटोमेटिक डिस्क्वालिफिकेशन है। तब भी हम्म। उन्होंने कुछ माफी नहीं मांगी, तब भी उन्होंने स्टे, अगर वो चाहते तो इस ऑर्डर पे स्टे ला सकते थे। अरे कांग्रेस के वकील, जब आप अपने प्रवक्ता के लिए 1 घंटे में स्टे ला सकते हैं सुप्रीम कोर्ट से जाके, यहाँ आपने कोशिश तक नहीं की। मैंने कल पूछा था कांग्रेस के प्रवक्ता से एक चैनल पे, मैंने कहा तुमने कोशिश क्यों नहीं? कह रहा हमें नहीं, इसमें सेशन कोर्ट में नहीं जा सकते, इसमें सेशन कोर्ट में जा सकते, हाई कोर्ट नहीं जा सकते, सुप्रीम कोर्ट नहीं। मैं कहा एक प्रवक्ता के लिए तुम सुप्रीम कोर्ट जा सकते, तुमने कोशिश की क्या? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने आपको मना कर दिया
क्या माननीय उच्च न्यायालय ने आपको मना कर दिया? माननीय हाई कोर्ट ने आपको मना कर लिया? नो। हैव दे सेड नो टू यू? बिल्कुल। बट व्हाई यू डिड नॉट इवन ट्राई? मतलब ये दो कंपैरिजन करो, पवन खेरा जी का और राहुल गांधी जी का, दोनों केस आरजू जी बिल्कुल। तो मतलब यहाँ पे विषय जो समझने का है, आखिर कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा? बिल्कुल सर, ऐसा ही है, लेकिन मेरा ख्याल है पॉलिटिशियंस को इस तरह नहीं करना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जाके इस तरह की बातें जो है वो कंट्री को नुकसान पहुंचाती हैं। सर, जी आप क्या इन 18 बैंक्स ऐसे हैं जिनको इंडियन रुपीस में ट्रेड करने की परमिशन दी गई है, यानी वो डॉलर या किसी और करेंसी के बजाय इंडियन रुपीस में डील कर जी। सकते हैं, क्या कहेंगे आप? देखिए आरजू जी, ये बात हुई थी 13 जुलाई 2022 को। मैंने आपके शो पर जिक्र भी किया था, मैंने जी कहा बिल्कुल। डे-डॉलराइजेशन शुरू हो गया है। RBI has given mandate to Indian banks, now they can do exports in rupees। तो कोई डॉलर या यूरो में करने की जरूरत नहीं है, और वॉस्त्र अकाउंट खुलेंगे, उनके थ्रू होगा, प्रोसेस है पूरा। अभी समाचार ये है 18 कंट्रियां हमारे साथ रुपी ट्रेडिंग करने को तैयार है, उनके साथ मैकेनिज्म बैठ गया है। अब जो प्रक्रिया पेपर वर्क वगैरह वो चल रहा है। दूसरी बात है, सिंगापुर और कतार के साथ अब हमें स्विफ्ट की भी जरूरत नहीं है। अब हम जो पैसा भेज रहे हैं यूपीआई के थ्रू भेज रहे हैं। मतलब यूपीआई इज नॉट ओनली कि जिससे मैं अपनी पेमेंट करता हूँ या मैं कुछ करता हूँ अपना एज अ ग्रोसरी वगैरह, यूपीआई में आप बैंक टू बैंक ट्रांजेक्शन भी कर सकते हैं। और आरजू जी, आपको जान के खुशी होगी, 72 कंट्रियां ऐसी हो एक्सप्रेस देयर डिजायर टू ट्रेड विद इंडिया इन रुपीज, जिसमें जर्मनी, इटली, स्पेन और बड़ी बड़ी कंट्रियां भी। ये कोई अफ्रीकन की छोटे अफ्रीका की छोटी मोटी कंट्री है, कैरेबियन की नहीं, बड़ी इकोनॉमी है दुनिया की है, वो एक्सप्रेस देयर डिजायर टू ट्रेड इन रुपीज। आप जानते हैं यूएई हमारा थर्ड बिगेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, उनसे भी इसकी बात चल रही, जीसीसी कंट्रीज से भी बात चल रही। जीसीसी कंट्रीज आइए बोले कि हमें आपके साथ एफटीए करना है, जल्दी करिए। वो अब एफटीए का जल्दी करना चाहती है। तो अब आप ये भी जानते हैं कि अगर 40 से 50 कंट्रियों में रुपी ट्रेडिंग शुरू हो गई तो आईएमएफ के बास्केट में आ जाएगा। आईएमएफ के बास्केट में आती ही रुपी इंटरनेशनल करेंसी बन जाएगा। और ये मैं करीब आपसे 6 महीने 1 साल से कह रहा हूँ, दिस इज प्रोसेस बिल्कुल कहा हैपनिंग, था आपने। दिस इज अ मैटर ऑफ टाइम, दिस विल हैपन। मैंने आपको 6-8 महीने का टाइम भी दिया था, इसमें ये हो जाएगा। तो अभी 18 को तो हमने मतलब फॉर्मलाइज है ये, मतलब यहाँ कोई इफ्स एंड बट्स नहीं है। बाकी 72 कंट्री है इन 18 को मिला के, 72 इन टोटल। तो ये चीजें बहुत बड़े स्तर पे हो रही है। तो आरबीआई ने कुछ सर, बैंक्स को 18 मैंडेट, कंट्रीज हैं या 18 बैंक्स हैं? 18 कंट्रीज है जहां ऑलरेडी हो गया है। वी हैव ओके। डन, द एग्रीमेंट इज डन। काफी बैंकों को, हर बैंक को ऑथराइजेशन नहीं है, काफी बैंकों को आरबीआई ऑथराइज करता है टू हैंडल दीज काइंड ऑफ ट्रांजेक्शंस, नॉट फॉर एनी बैंक एंड एवरी बैंक, ओनली ऑथराइज्ड बैंक्स कैन हैंडल इट। तो उसको भी कुछ बैंक्स नॉमिनेट हुए हैं जो कैन हैंडल दिस ट्रांजेक्शंस। इसमें सबसे बड़ा एडवांटेज क्या आजू जी, देखिए, मान लीजिए मैंने आज रशिया से सामान लिया, तो मैंने उसको रुपए में पेमेंट की। अब मेरे इंडिया रुपये से वो जाके अमेरिका में या स्पेन में या पुर्तगाल में या फ्रांस में या जर्मनी में शॉपिंग तो कर नहीं सकता। रुपए से कहाँ शॉपिंग होगी इंडिया रुपये से, केवल इंडिया में। तो करीब जो हमारा एक्सपोर्ट है वो भी बढ़ेगा। इस साल के एंड तक, अभी मार्च में 2-4 दिन बचे हैं, विल बी एक्सपोर्टिंग $750 बिलियन ऑफ एक्सपोर्ट, गुड्स एंड सर्विसेज पुट टुगेदर, जो हाईएस्ट है अब तक का। और मेरा ये मानना है 2030 तक our good export will be 1.5 ट्रिलियन, our service export will be 500 बिलियन। तो $2 ट्रिलियन का एक्सपोर्ट हो जाएगा। अभी हम टॉप 5 में आ रहे हैं एक्सपोर्ट्स के मामले में, टॉप 5 में आ गए। $750 बिलियन बहुत बड़ा एक्सपोर्ट होता है। और ये जो चीजें हो रही है, अगर ये रुपये वाली 72 कंट्रियों से हो गई, तो मेरा अंदाजा ये आरजू जी, 2030 तक वी कैन बी इवन लुकिंग टू समवेयर अराउंड 2.5 to 3 ट्रिलियन डॉलर्स। क्योंकि जब आपके पास रुपया होगा तो आप वो रुपया मेरे को ही दोगे ना, वो तो और कोई लेगा नहीं। इंडिया रुपी तो इंडिया में ही लेगा। तो अगर आप मुझसे इंडियन में कुछ लोगे, या लोगे गुड्स या लोगे सर्विस, तो दोनों एक्सपोर्ट होंगे। तो और हमारा जो ऑपरेशन गति शक्ति है जो हम चला रहे हैं अभी, अभी हमारा लॉजिस्टिक्स कॉस्ट करीब 11-12% है। तो जर्मनी का लॉजिस्टिक्स कॉस्ट करीब 4% आता है, सबसे कम। गति शक्ति जब, जो मोदी जी का ब्रेन चाइल्ड है और अश्विनी गौतम जिस पे काम कर रहे हैं, अश्विनी वैष्णव जी, सॉरी, ये इसके 155-175 टर्मिनल बनेंगे पूरे कंट्री में, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स बनेंगे, ये बनेंगे। तो हमारा लॉजिस्टिक्स कॉस्ट आरजू जी 5 से 6% आएगा, 5, सवा 5, 5.5 कुछ ऐसा आएगा। तो मतलब इंडियन बिजनेसेस विल बी वायबल बाय 7 to 8% मोर, 7 से 8% प्रॉफिट और वायबिलिटी हर इंडियन बिजनेस की बढ़ेगी। और एक्सपोर्ट्स को अगर हमें 2-3 ट्रिलियन तक लेना है, तो गति शक्ति एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। और ये जो रुपी वाली ट्रेडिंग है, ये बहुत बड़ा बूस्ट है। तो आप इसको एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट देखिए, क्योंकि इट्स नॉट अ स्मॉल डेवलपमेंट, एंड दिस बिल्कुल। इज गोइंग टू ट्रू। हैपन।
और ये डिडॉलराइजेशन तो मैं करीब 6-8 महीने से कह रहा हूँ, डिडॉलराइजेशन हैज स्टार्टेड एंड डिडॉलराइजेशन इज एट एडवांस स्टेज नाउ, क्योंकि जीसीसी कंट्रीज हमारे पास खुद आ रही है एफटीए कर लो, क्योंकि आइडिया क्या है, सऊदीज को अगर तेल बेचना है वो डायरेक्ट नहीं आएंगे, वो जीसीसी के थ्रू आएंगे रुपये में। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, और वाकई में आपने ये बात की थी पहले कुछ मंथ्स बैक, आपने कहा था कि ये कुछ होने जा रहा है और रुपीस जो है वो आगे की तरफ आएगी। लेकिन सर राजस्थान से 2 आपके यहाँ के मिसाइल जो है मिस फायर किए गए, कहा गया है कि जी इस तरह से। सर ये क्यों हो रहा है बार बार? इससे पहले भी हमने देखा था कि एक पाकिस्तान की तरफ आ गया था और एक हंगामा था, और उस वक्त भी यही कहा गया कि गलती से हो गया है। तो ये बार बार इस किस्म के इंसिडेंट्स क्यों हो रहे हैं? देखिए, ये जो इंसिडेंट हुआ आरजू जी, देखिए पहले एक बात तो वाजे कर दूं, क्लियर कर लूं, पहला भी इंसिडेंट था, ये भी इंसिडेंट था, और ये हमने दोनों क्लियर किया, और जो जिन लोगों का पहले जिसमें गलती थी उनके नाम भी अब आ गए हैं। तो मतलब ऐसा कुछ नहीं था कि हमने आपकी तरफ मिसाइल विसाइल चलाई थी, दैट वाज अ एक्सीडेंट। ये जो मिसाइल है, ये इसमें क्या होता, अगर आप ड्यूरिंग अ प्रैक्टिस, ड्यूरिंग अ ड्रिल, ड्यूरिंग अ जो आर्मी में कई सारी एक्सरसाइजेस होती है, अगर आप स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर कोई नहीं फॉलो करता तो ऐसी तरह के एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। अब ये जो मिसाइल थी, इनकी रेंज ही 20-25 किलोमीटर थी, तो आपके यहाँ तो पहुंच ही नहीं सकते थे वो, तो 20-25 किलोमीटर की रेंज आपके यहाँ है नहीं, और ये कोई ब्रह्मोस वगैरह नहीं था, ये छोटे मिसाइल से सरफेस टू एयर मिसाइल थे। इसमें ये जो आर्मी ने देखा गया है, ये तीनों भारत की टेरिटरी में गिरे, दो तो मिल गए, एक भी शायद मिलने वाला है, बट ये तीनों भारत, क्योंकि इनकी रेंज ही इतनी नहीं है कि आपकी तरफ आ सके। बट हाँ, एक जो रिपोर्ट आई है अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से, वो है कि कुछ स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसेसेस या प्रोसीजर्स जो होते हैं वो फॉलो नहीं किए गए, जिसके कारण ये इंसिडेंट हुआ। ये इंसिडेंट एक चिंता का विषय है, और इस इंसिडेंट पे कार्रवाई होगी, जो भी लोग दोषी पाए जाएंगे उनको प्रॉपर सजा मिलेगी, प्रॉपर जो मिलिट्री का प्रोसीजर है, जो कोड ऑफ कंडक्ट है, वो होगा। पर मैं एक चीज बता दूं आपको, इट्स अ ह्यूमन एरर, बिकॉज एसओपीज वर नॉट फॉलोड, और जो रेंज है 20 से 25 किलोमीटर है, तो पाकिस्तान के लिए चिंता का कोई विषय नहीं है। नहीं सर, मैं आपसे इसलिए नहीं पूछ रही कि पाकिस्तान के लिए कोई प्रॉब्लम है या पाकिस्तान को जो है वो ख्याल करना चाहिए। खैर पाकिस्तान वैसे भी करेगा सर, अब वो अब चलाए या ना चलाए, जाहिर है कि जिस तरह की टेंशन बनी रहती है दोनों कंट्रीज में, तो दोनों ही अलर्ट रहते हैं। मगर फिर भी सर ये इतने शॉर्ट पीरियड में दोबारा हो जाना और 3 मिसाइल्स हो जाना, मतलब ह्यूमन एरर कह के आप लोग उसको साइड पे तो नहीं कर सकते ना, कुछ ना कुछ नहीं, आपको। जी देखिए हमने इंसिडेंट को डिनाई नहीं किया है, हमने बोला इंसिडेंट हुआ है, और हमने ये भी बोला ह्यूमन एरर है, हमने ये भी बोला एसओपीज वर नॉट फॉलोड, जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स है दैट वर नॉट फॉलोड, जिसके कारण ये ह्यूमन एरर हुआ है। ये एक चिंता का विषय है, इसका अध्ययन करना पड़ेगा, इसके कारणों में जाना पड़ेगा, इसमें क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और ये भी देखना पड़ेगा आगे ये फ्यूचर में ना हो, क्योंकि ये एक इम्पॉर्टेंट चीज है। और बट एक चीज यहाँ मैं वाजे कर दूं, क्लियर कर दूं, यहाँ कोई इरादा, इंटेंशन किसी को नुकसान पहुंचाने का, किसी का कुछ करने का, अनफॉर्चुनेटली अगर आप अपनी मिलिट्री को भी स्टडी करें, वहां भी एक्सीडेंट्स होते होंगे, इंसिडेंट्स हो जाते कई बार, मोस्टली ह्यूमन एरर्स होते हैं। तो अब ये एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, इट्स अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट व्हिच हैज हैपेंड, बट वी विल डू इंट्रोस्पेक्टिव ऑफ दिस एंड फाइंड द रीजंस व्हाई इट हैपेंड, और जो भी आगे प्रोसीजर कार्रवाइयां करनी होगी आरजू जी, वो हो जाएगी, उसके बारे में निश्चित आप रही, क्योंकि अगर छुपाना होता तब हम ये मानते ही नहीं, तब हम ये मानते ही नहीं ना, सर बोलते कि हमें तो इंटरनेशनल हमने कम्युनिटी कुछ कहेगी आपके ख्याल से? इंटरनेशनल कम्युनिटीज के ऊपर कोई बात करेगी? देखिए, अगर हम मिलिट्रीज को स्टडी करें आजू जी, ऐसे इंसिडेंट हर मिलिट्री में होते हैं, ये कोई हमारी मिलिट्री या हमारी आर्मी को लेके कोई यूनिक चीज नहीं हुई है। यहाँ सिर्फ वाजे एक चीज करना है, वो है इंटेंशन। इंटेंशन खराब नहीं है, इंटेंशन आपको हर्ट करने की नहीं है, इंटेंशन आपके मफादात को ठेस पहुंचाने की नहीं है। देयर इज नो इंटेंशन टू हर्ट योर इंटरेस्ट और एनीबॉडीज इंटरेस्ट इन व्हाटसोएवर। यू शुड सी इट एज अ मेयर एक्सीडेंट, एंड बाय द ग्रेस ऑफ गॉड एवरीथिंग इज वेल, एंड विल एंश्योर दैट जो आगे चीजें हैं, जो सेफ्टी मेजर्स है, जो एसओपीज है, उनको और बेहतर किया जाए और सख्त किया जाए। और एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, एज वी हैव एडमिटेड, जैसे हमने भाई बोला कि ये एक ऐसा इंसिडेंट हुआ, इसको एडमिट करने का ही मतलब है अर्जु जी, हमारे दिल में चोर नहीं, हम कुछ छुपाना नहीं चाहते, हम कुछ बताना नहीं, तो इसको दबाया भी जा सकता था, नहीं हमने सर, नहीं छुपा दबाया। हमने छुपा कैसे सकते हैं सर? आप अगर 3 मिसाइल मिसफायर हो गए, आप कैसे कैसे छुपा नहीं, सकते हैं? देखिए मैं बता रहा हूँ, मिस फायर तो हमारी टेरिटरी में ही हुए ना, आपकी टेरिटरी में तो नहीं पहुंचा ना, तब नहीं छुपता। हमारी टेरिटरी में हुए, 20-25 किलोमीटर का रेंज है ये, दे फेल विद इन इंडिया। तो देखिए इंसिडेंट्स होते हैं ऐसे, इसीलिए वी आर वेरी क्लियर, वी आर वेरी ओपन, वी हैव एडमिटेड इट, वी हैव गिवन द रीजंस, वी हैव बीन इन मीडिया ऑन इट। तो इसलिए छुपाने का तो कोई मतलब ही नहीं है।
और इसमें कोई मतलब एंड वी हैव बीन वेरी क्लियर एंड कैटेगोरिक अबाउट इट। अगर आपको पता लग गया तो पूरी दुनिया में 203 कंट्रियां सबको पता लग गया, कोई इसमें छुपाना वाली बात नहीं है जी। बिल्कुल ठीक सर, आप सही कह रहे हैं, लेकिन मुझे हंसी इसलिए आ रही थी कि मुझे वो राजकुमार जी जो आपके यहाँ बड़े जबरदस्त एक्टर हुआ करते थे पुराने, उनका डायलॉग याद आ रहा था कि चाकू है, तो अगर वो होते तो वो कहते कि ये मिसाइल है, तो उनका वही डायलॉग इधर भी फिट हो सकता था कि ये चल जाए तो खून निकल आता है। तो वही मैंने कहा सर, ख्याल रखना चाहिए, इस तरह की चीजों में बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत है। थैंक यू सो मच सर कि आपने ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया। थैंक यू थैंक यू, थैंक यू। थैंक यू सर।